कोई मम्मी के बेटे नहीं हो तुम। कोई मम्मी के बच्चे नहीं हो प्यारे प्यारे। मैं बिल्कुल बच्चे नहीं हो जाते प्यारे तुम्हारे। कोई मम्मी के बेटे नहीं है। कोई बेटे नहीं है मम्मी के। कोई बेटे नहीं है। हल्ला कर रहे हैं सुबह से प्यारे बेटे। कोई बेटे नहीं है मेरे। कोई चुलबुल नहीं। चुलबुल मत जाना इसकी तरफ। चुलबुल को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, वो सो रहा आराम से। तू बोलता रहे चुलबुल चुलबुल। नहीं उठेगा चुलबुल। सुन रहा तेरी चुलबुल। चुप हो जा बिल्कुल। बिल्कुल मम्मी तुम्हारी नहीं हूं मैं। बोलना भी नहीं मेरा नाम अब। हाँ ठीक है, बुलाओ उसको, बुलाओ। वो भी नहीं सुन रहा। लो, मम्मी तो सुनेगी नहीं, वो भी नहीं सुनेगा। चुलबुल उठना मत बेटे, सोते रहो तुम। सबको तंग करके रखा हुआ इसने, नौटंकी कहीं का। हो गया? हो गई रामायण खत्म? कोई सीटी मत मारो। कोई फूटे नहीं है। बिल्कुल नहीं है। कोई प्यारे नहीं हो मेरे। कोई छोटी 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 कुछ नहीं हो तुम। कोई बच्चे नहीं है मम्मी के। अच्छे थे। नौटंकी कहीं का। कोई चुलबुल नहीं।